हेलो दोस्तों, किरण किचन में आपका स्वागत है। आइए आज हम भिंडी बसर की सब्जी बनाएंगे। ये भिंडी, ये इनका मैं मसाला मैंने बना के रखा है। इसमें मैंने नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया मिक्स करके रखा है। मैंने भिंडियों में मैंने मसाला डाल के रखा है, बाकी मैं आपको दिखाऊंगी। और ये अदरक, हरी मिर्च, दो हरी मिर्च, अदरक और करी पत्ता और धनिया को मैंने काट के रखा है। ये मैंने पैन रखी है गैस पे। अब मैं इसमें तेल डालूंगी। भिंडियों में मैंने मसाला भर के रखा है। अब मैं बाकी इन भिंडियों में से मसाला डालूंगी। अब तेल गरम हो गया है, अब उसमें मैं दाल डालूंगी। प्याज को थोड़ा थोड़ा गोल्डन करेंगे। प्याज में थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब मैं इसमें अदरक और हरी मिर्ची डालूंगी। और ये जो मसाला मैंने बचा के रखा था, थोड़ा ज़्यादा बनाया था मैंने, ये मसाला अब मैं इसमें डाल दूंगी। और कांदे में ये करी पत्ता और थोड़ा सा धनिया डाल दूंगी। मसाले को अच्छे से सब्जी में मिक्स करेंगे। अब मैं आपको स्लो करूंगी और इसके ऊपर मैं भिंडी रखूंगी। ये भिंडी बसर की सब्जी बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट बनती है। आप देखिए, आप घर में बनाएंगे, खाके देखेंगे, बहुत ही बढ़िया बनती है। अगर आप चाहें तो आलू भी इसमें डाल सकते हैं। इस सारी भिंडी में कांदे के ऊपर मैं लगाऊंगी। अब इसको ढक्कन से ढक देंगे। आइए दोस्तों, दो तीन मिनट हो चुके हैं।
अब हम इसको फिर से 2-3 मिनट के लिए आइए दोस्तों अब देखेंगे सब्जी भिंडी भी गल गई है भिंडी थोड़ा और रखेंगे और 1-2 मिनट के लिए रखेंगे और खोल के देखेंगे दोस्तों अब देखते हैं वाह क्या खुशबू आ रही है मस्त खुशबू आ रही है भिंडी की प्याज की मसालों की बहुत ही बढ़िया खुशबू आ गई भिंडी ठीक से गल गई है अब हम सब्जी को पैन में निकालेंगे अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा गरम मसाले डालूंगी लीजिए ये तैयार है भिंडी बसर की सब्जी जो आप घर में बना के देखिए खा के देखिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब करना ना भूलना दोस्तों मैं बहुत टाइम के बाद आपको सब्जी बना के दिखा रही हूँ अब मैं जल्दी जल्दी आपको सब्जी बना के दिखाऊंगी जो सब्जी आपको खानी हो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए थैंक यू दोस्तों आपने किरण किचन फैमिली को 100 सब्सक्राइब तक पहुँचाया है आगे जाके हम लोग 1000 तक भी पहुँच सकते हैं आपकी मदद से और थैंक्स इसलिए कि आपने इस मेरी सब्जी देखने के लिए इतना अपना कीमती समय दिया धन्यवाद I keep going down, down, down